कैसे होंगे सब लोग? आराम ही होंगे, सब मज़े में होंगे, तो मैं भी मज़े में हूँ। पहला वीडियो फ्लाइला व्लॉग, और हाँ, ऐसा ब्लॉग बन रहा है जो कि कभी मतलब एक्सपेक्ट नहीं किया था। आप लोगों ने सोचा नहीं होगा कि मेरा पहला सर्विसिंग हो रहा है। एक्चुअली ये 1 साल से ज़्यादा हो गए मैंने बाइक लिया हुआ, जो मेरा सुजुकी है 155 BS4। हमारे यहाँ BS6 आने में अभी भी आया नहीं है, कहीं कहीं जगह पे आया हुआ है, लेकिन यहाँ पे जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ पे आया नहीं है। तो BS4 ही, यानी कि इंडिया में जो लॉन्च होता है ना, वो आने में यहाँ 1 से 1.5 साल या 2 साल के अंदर ही आ जाता है। तो टाइम लगता है आने में। तो मैं फ़िलहाल BS4 ही चला रहा हूँ, 155 GSSF। तो लगभग अराउंड 11,300 प्लस हो चुका है रनिंग। तो इसका ये कुल मिला के ये 5th सर्विस है, और 5th सर्विस में बड़ा चूना लग गया दोस्तों। ये रहा चूना, और नाम तो नहीं दिखाएंगे, लेकिन ये 8,500 का चूना। और उसके बाद एक टायर, यानी कि ये तो 11,000 के बीच में ही मतलब टायर में कट लग गया। फिर दूसरा कट, फिर तीसरा कट, तो उसको चेंज करना ही पड़ा। लेकिन टायर अच्छा था, लेकिन उसको शीशे ने काट दिया, तो इसी वजह से उसको चेंज करना पड़ा। और उसका प्राइस 5,100 यहाँ पे इंक्लूडिंग वैट, और ये भी वैट के साथ ही है, ये भी वैट के साथ ही है। तो प्राइस कितना पड़ा यहाँ पे आपको बता ही देते हैं, तो आप लोग गेस कीजिएगा नेपाल में कितना पड़ता है, ठीक है ना। तो अभी जो सर्विसिंग होने वाला है, तो उसमें मेरा सॉकर ऑयल तो चेंज होगा ही होगा, क्योंकि सॉकर स्प्रिंग जो है ना, ये ख़त्म हो चुका है। जो फ्री प्ले होना चाहिए था वो नहीं हो रहा है, तो लगभग 3 ही हो रहा है, तो मतलब लग रहा है, तो इसलिए ये चेंज करना पड़ेगा। 2 है, इसका प्राइस भी मैं बाद में बता देता हूँ। और सब जेन्युइन ही बोला है, अब देखते हैं क्या होता है। उसके बाद जो है ऑयल सील, या ऑयल सील, तो अब सॉकर में स्प्रिंग चेंज करेंगे तो ऑयल सील तो चेंज करना ही पड़ेगा। तो ये 2 हो गया। इसका प्राइस भी मैं बता ही देता हूँ एक एक करके। तो पहले ये बता देते हैं मोबिल। पहले मैंने 20W40 का यूज़ किया, सॉरी 20 मोटूल का यूज़ कर रहा हूँ, ये जो है 10W40 का, और इसका पड़ा प्राइस 850 रुपीज़। तो इसको रख देते हैं साइड में। फिर ऑयल सील का कॉन बेयरिंग किधर गया? कॉन बेयरिंग के बाद में ऑयल सील का गया ये 300 रुपये, ये ऑयल सील का 300 रुपये, ये भी 300 रुपये, ठीक है ना। तो 300 600 रुपये ये हो गया। उसके बाद मेरा आगे का डिस्क पैड भी चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि आप पीछे वीडियो देख सकते हैं। तो वो भी हो गया है, कांड हो गया उसका एक साइड का, तो उसको ज़्यादा नहीं चला सकते क्योंकि फर्दर इस सीरीज। तो इसीलिए ये आगे का पड़ गया कितना 1,000 रुपीज़, यहाँ पे 1,000 रुपीज़ पड़ गया नेपाली। और पीछे का भी चेंज करना है, लेकिन अभी 1-2 हज़ार तो चल जाएगा पीछे का। तो फिर भी मैं चेंज करूँ या ना करूँ, अभी वहीं जाके होगा, क्योंकि पूरा जब खोल के देखेंगे ना तब पता चलेगा। तो ये हो गया पीछे का, इसका हो गया 1,500 रुपीज़ यहाँ पे, और बाईवीर का ही है। उसके बाद आ गया कॉन बेयरिंग। ये कॉन बेयरिंग कितना पड़ा मेरे को? 1,000 रुपीज़। ये कॉन बेयरिंग 1,000 रुपीज़, देख सकते हो 1,000 रुपीज़। और एयर फिल्टर 150, सुजुकी का 150। उसके बाद सॉकर, उसके बाद ये हो गया 6 है, ये सॉकर ऑयल, ये 6, ये लोकल ब्रांड, ये इधर का ही SNT का, ये 6। तो इसका प्राइस कितना पड़ा बोले तो ऑयल फिल्टर का हो गया 150 रुपीज़, और सॉकर ऑयल किधर गया 300 रुपये, 1,800, 1,800 रुपये इसमें गया, 1,800 रुपये इसमें चला गया। और उसके बाद ये स्प्रिंग का हो गया, ये स्प्रिंग हो गया 1,600 रुपये, यानी 2 का 1,600, ये दोनों मिला के 1,600। तो फिलहाल इतना ही है। और टायर चेंज किए हैं, वो हो गया 5,100 रुपीज़। तो कुल मिला के बड़ा फटका लग गया। और सर्विसिंग कॉस्ट तो अलग ही है, तो अब नॉर्मल चार्जेस तो हो गई लगभग 750 से 1,000 रुपये तो लगता ही। तो वो खर्च लगेगा। अब लगभग 11,000 किलोमीटर रन होने के बाद इतना खर्चा आया। तो मतलब ये जो मैंने खुद चलाया नहीं है, तो मैंने दोस्त को दिया था, तो उन्होंने केयर करके नहीं चलाया। जहाँ पे ये बाइक गया था वो बहुत ऑफ रोडिंग है, एकदम एक्सट्रीम ऑफ रोड है। तो वहाँ पे उन्होंने जाया, केयर नहीं किया होगा, तो जैसे तैसे चला लिया, क्योंकि इतने हाइट ही है ना, वो जगह कह नहीं सकते। तो इसी वजह से वहाँ 4x4 तो अच्छी तरह जाता नहीं, तो बाइक की तो क्या बात करें। लग गया 15,500 का चूना फटका भाई बाइक मेंटेनेंस में। लगता भी है 1 साल तो हो ही गया था। लेकिन हाँ, चलिए मुद्दे की बात आते हैं। अब टेंशन तो हो गया तो क्या करें, पैसे तो खर्च हो गया, चलो हो गया। गाड़ी अच्छा है, मतलब बाइक तो अच्छा ही है ना। सो प्राइस तो पहले मैंने बता दिया था। अभी कोई चीज़ है जो यहाँ पे मतलब जगह के अनुसार से फ़र्क तो पड़ेगा ही, ये तो बात सही है। तो ये बात ना सोचिए कि आप लोग अभी ये प्राइस बता दो ये, लेकिन फ़र्क तो होता ही है। ओके, सो हैंडल बार यहाँ पे 1,200 रुपीज़ है, एयर फिल्टर 500, एक्सीलेटर वायर जो है 900 रुपये पड़ता है यहाँ पे। और क्लच वायर जो है ना, क्लच वायर का लगभग यही 700 रुपये होता है। और
कैम चेन स्पॉकेट 3800, अभी थोड़ा कॉस्ट कम हो गया है। और कैम चेन 1100, रबर कॉपी 1000 रुपीज़। और सेल्फ मोटर बहुत महंगा है भाई, सेल्फ मोटर तो 10,500, 10,500, ओ माय गॉड। और लाइट इंडिकेटर यार, हेलोजन भी है, इंडिकेटर एलईडी भी नहीं है, फिर भी इतना महंगा 850 रुपये पर पीस का। हाय भाई बेजा घुमा। हाँ, लुकिंग ग्लास का भी वही हाल है, 500 रुपीज़ पर पीस। खरीदा बाइक तो सुजुकी खरीदा, लेकिन कुछ पालेंगे कैसे यार, यही सोच में। तो ठीक है दोस्तों, कोई भी बाइक खरीदते हो ना, तो पहले आप लोगों को क्या करना चाहिए, उसका मेंटेनेंस कॉस्ट, प्राइस कितना पड़ता है और सामान कितने पड़ता है, ये भी ध्यान रखें। क्योंकि बाइक खरीदना कोई बुरी बात नहीं है, बड़ी बात भी नहीं, बुरी बात नहीं बोल रहा हूँ, बड़ी बात नहीं है। क्योंकि बाइक खरीद लिया उसके बाद जो है ना, उसको मेंटेन करने के लिए बहुत प्रॉब्लम होता है। तो जगह के आंसर, हाँ प्राइस इतना महंगा क्यों, आप लोगों को क्यूरियोसिटी होगा। देखिए मेरे को जो जानकारी मिला था, जो आता है सामान है ना, उसमें से 165% टैक्स लगता है, ठीक है। उसके बाद 13% वैट, उसके बाद कमीशन 15%। तो ये सब कुल मिला के ना हो जाता है बहुत महंगा। तो यहाँ पे महंगा ही गिरता है। तो आप लोग अब क्लियर भी हो गया होगा कि यहाँ पे प्राइस कितना पड़ता है। वैसे 1 लाख की बाइक यहाँ पे 4 लाख या तो 3.5 लाख पड़ता है। तो इसी हिसाब से अब टैक्स बाइक के अलग है, आई थिंक 300% पड़ता होगा यहाँ पे टैक्स। तो इसी वजह से महंगा है, बाकी तो वही है। चलिए फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, अगले मोटो ब्लॉग में। अब तो बाइक सर्विसिंग हो गया, धीरे धीरे मोटो ब्लॉग ही आए, तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए। हम साइन आउट करते हैं। और जी हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, यहाँ तक देख लिया है तो।